हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप? देखिए, हमारा क्लिनिक है, सर्विस सेंटर है। ये है हमारे बिट्टू भाई। हम गाड़ी की पॉलिश कर रहे हैं, सर्विस कर करके। सर, जब कोई भी आप अगर गाड़ी की पॉलिश कराए तो ये वाला ब्रांड इस्तेमाल करें। सबसे अच्छा ब्रांड है ये। ज़िला मेरठ मवाना, निकट कपिल सलीम के पास, मिल रोड। आज गाड़ियों की सर्विस कर रहे हैं हम। जिस भाइयों को गाड़ी चाहिए, बाइक चाहिए, सब यहीं मिलती है। छोटा क्लिनिक, बड़ा क्लिनिक, मिल रोड मवाना मेरठ। बिट्टू भाई, सर्विस नहीं कर रहे आप गाड़ी की? आप थक गए? सर्विस भाई बिट्टू भाई अब थक गए हैं। देखिए गाड़ी की कितनी सारी पार्किंग है। ये पार्किंग स्टैंड भी है, गाड़ी की रिपेयरिंग भी करते हैं, सर्विस वगैरह। जिस भाइयों को आना हो करवा सकते हैं, बाइक खरीद सकते हैं। एक 14 मॉडल है, ये भी 14 मॉडल है, पैशन प्रो। यार इसका यार सर्विस क्लीनिंग क्लीनर बहुत अच्छा आता है, सबसे बढ़िया क्लीनर है। जिंदगी कुछ कटगी, कुछ ऐसे कट जाएगी डॉक्टर भरने में इसकी। नहर में गई थी बोतल है जो पानी ना आता नहर में। किसी को खेलना फिर छोड़ देना। आदमी खुद भी अपनी गाड़ी की साफ सफाई करे तो बढ़िया रख सकता है, लाइफ बढ़ा सकता है। क्लीनिंग करो, सफाई करो, सर्विस करो, इससे बढ़ेगा बात नहीं है। बिट्टू तो चमका के रखता है। हाँ, तेरे चक्कर में पूरी गाड़ी साफ कर। पानी है भैया, मेरे काम को मुझसे भर रहा है। नहीं भर रहे हो यहाँ पर सकता है। यहाँ तो बोतल भी ना छोड़ी एक भी, पानी भी किस्तों में पीना पड़ेगा। तेरा अगर न हो जिस दिन में देखिए कितनी बेहतरीन गाड़ी चमकी है उसके लिए नजर देख सकते हो। देखिए आप कितनी बेहतरीन गाड़ी चमकाई है यार, मज़ा आ गया। अरे गाड़ी का अंदर मज़ा आ गया।
तो पानी लिया है भाई साहब, पड़ोसी से आया है। मेरी घर तो बिस्लेरी का पानी ना आया, पैसों का डॉलर दिखाओ। सर्विस करके बॉडी बन चुकी है भाई साहब की कि जिम जाने की ज़रूरत नहीं है। जितनी गाड़ी की पुलिस सर्विस करते हैं इससे ज़्यादा ये मजा ही कर देते हैं गाड़ी भाई। हमारा भैया तो टंकिया पानी रखा है पर इस पर कुत्तों की सर्विस भी होती है यार। ये है हमारा सर्विस सेंटर। ये यार कौन यहाँ तो आते रहे कौन आप जो लेंगे। हाँ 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 भाई साहब तो हमारे बाइक क्लीनर सर्विस कर रहे हैं गाड़ी की। आज दो गाड़ी तीन गाड़ी की सर्विस हो। बिट्टू बुलेट में फ़ायदा। बुलेट तेरे शरीर पे बुलेट बढ़े जमेगी। बुलेट लेनी बुलेट। बहुत देर टाइम से मैंने कहा अभी से दे के बुलेट ले लूँ बस। हैं बुलेट में फ़ायदा है। यहाँ मोटरसाइकिल क्लिनिक आदमी खुद भी साफ़ कर सके। अगर खुद साफ़ करे तो गाड़ी की लाइफ बनी रहे। नहीं मानना पॉलिश खुद मारे ना आदमी एक दो दिन तो गाड़ी का कुछ नहीं बिगड़ता। इसका स्टैंड और लगवा दे। मैं यार अभी तो काम करवाना था मतलब पैदल आने से पहले एक स्टैंड पे देगा तुम लोग टैब मैं इसको गंदी रिमूव करो फिर सारा कलर भी गंदी करूँगा। इसमें बैग और लगना चाहिए अब गाड़ी में।
इसमें बैग और लगवा है, बैग और लगवा इसमें साइड में। जिसे गाड़ी लेनी हो आइए। ये कौन सा मॉडल है, क्या मांग रहा भाई? बिट्टू इसके जहाज के गाड़ी 25,000 में मांग रखे जी भाई साहब। 25 कौन सा मॉडल है? मॉडल है भाई साहब 15 है। 15 मॉडल 35,000 रुपये की है। देख सकते हो आप कितनी बढ़िया गाड़ी है। आगे पीछे से मील रोड मवाना मेरठ कपिल सलीम के बराबर में, गली नंबर 2। एक गाड़ी 14 मॉडल ये खड़ी है, पैसा 40,000 रुपये। इसे चाहिए आ जाइए। यूपी 15। जिसको गली में तेरा घर न हो मालूम हो। जिसको डिब्बी कहाँ फेंक दी वो तुमने? क्लीनर की वो भी खाली खाली खाली। जिस गली में तेरा घर न हो मालूम हो, उस गली से हमें पाँव रखना नहीं। इसकी तो बहन थी वो। हाँ पैसे वो। तो अगर ये आप 3 पास करेंगे ना, अगर ये आप 3 पास करेंगे तो उससे मिलवाऊंगा उसे तेरे उससे जिस गली में तेरा घर न हो मालूम उस गली से। सर्विस सेंटर देखिए, अगर हमने इसे साफ सुथरी करी, अगर हमने इसे साफ सुथरी करी
करना है, ये भी साफ करेंगे। आधी अधूरी हो गई। आज तो सर्विस आज पूरा इसे चमका है, मैं इसका काम लग रहा है। तो जगह डेढ़ रुपये का था मोटर मोटर मना तो सिर्फ खबर सुना तो बाद क्या देखिए भाई, इस कलर की पॉलिश लाइए आप, सबसे बिंदास पॉलिश है ये। गाड़ी पर हर चौथे दिन मारिए, गाड़ी का लुक बदल जाएगा, लाइफ बदल जाएगी। ये बिट्टू भाई हमारे एसी स्प्रे को इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि ये हमारी गाड़ी का पार्किंग है। गाड़ी की रिपेयर भी होती है, मोटरसाइकिल के हर प्रकार की सर्विस करते हैं। गर्दन में अभी ना सही वही ना बच्चे का फोटो खींच के रखिएगा तो अच्छा बड़ा मोबाइल में ना ऐसे फोटो खींच के रखिएगा। जिस गली में तेरा घर ना हो। ये है हमारा पार्किंग स्टैंड।
यहाँ सभी बाइकें पार्किंग कराते हैं हकीम अंसार की। ये बिट्टू भाई लगे पड़े हैं आज गाड़ी में, देखा चाहिए आज ये गाड़ी बिल्कुल चमका के छोड़ेंगे, सफ़ेद करेंगे आप। तनख्वाह है सिर्फ 12,000 रुपये ओनली इनकी। कितनी तनख्वाह था बिट्टू भाई आपकी? 13,000 रुपये। 13,000 रुपये, खाना खर्चा सब ओनली। देखिए कैसे चमकती है। अभी रुक गई, मैं इसकी वीडियो बनाऊंगा अभी। हाँ 1 मिनट की वीडियो बनाऊंगा।